नमस्कार दोस्तों, ऑनलाइन सीखे क्या मैं आपका स्वागत है। विकास सुने जैसे अपने चैनल पर आप लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूँ। और दोस्तों आज एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ बताने वाला आप लोग को, जो कि IRCTC से रिलेटेड है। तो मेरे पास जो कमेंट्स आ रहे हैं बहुत से ऐसे भाई हैं बेली जो कि ये कमेंट्स कर रहे हैं कि सर मेरे पास OTP आ गया, पासवर्ड नहीं आया या मेल पे मेरी ID नहीं आई हुई है। तो दोस्तों इन सब चीज़ों का केवल एक ही सोल्यूशन है, बस ओनली वन सोल्यूशन है। वैसे तो हम सब जानते हैं कि CSC ने इस समय बहुत ज़्यादा फ्रॉड किया हुआ हम लोग साथ, 2-2 हज़ार रुपये भी ले लिए हैं, बट अब तक हम लोग को वो चीज़ें प्रोवाइड नहीं की जो उसको देना चाहिए था। तो इन्हीं सब चीज़ों को मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप इन सब चीज़ों को पाना चाहते हैं तो सबसे पहले तो आप CSC की साइट पे जाइए। और मैं तो यार मेरे पास तो एक ऐसे कमेंट्स आ रहे हैं कि पर्टिकुलर कितने सारे बंदे ऐसे हैं जिनके CSC ने ID ही क्लोज कर रखी है, उनकी ID ओपन नहीं हो रही है। तो अगर ये भी दिक्कत आ रही है आपको तो आप CSC के हेल्प डेस्क पे कॉल कर सकते हैं और अपना यूजर ID उसमें मेंशन करके उनको बता सकते हैं कि आपका जो CSC का लॉगिन है वो हो नहीं रहा है। तो आई होप वो बहुत जल्दी इसको सॉर्ट आउट करने की कोशिश करेंगे। जो सबसे बड़ी चीज़ है दोस्तों CSC से कि रेलवे के जो उन्होंने 2-2 हज़ार रुपये आप लोगों से लिए थे, और बहुत से ऐसे बेली भाई जिनको अब तक ID पासवर्ड नहीं मिले हैं या जिनको अभी तक एक्टिवेट नहीं हुआ है कोड, उसके लिए आपको सबसे पहले तो बस आपको ये करना है कि जो भी आपका अगर आपके पास ID आ गई, पासवर्ड आ गया और अभी तक आपके पास रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे OTP नहीं आया है, तो आप IRCTC को मेल कर सकते हैं या CSC को भी आप मेल कर सकते हैं। ये आपके पास एक आखिरी ऑप्शन है, उसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है दोस्तों, क्योंकि जो भी फंडामेंटल है सारी चीज़ें। तो दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों ने इस चीज़ को अप्लाई नहीं किया तो जल्दी से जाकर के इस चीज़ को अप्लाई कर लीजिए और उनको एक मेल ड्रॉप कीजिए। उस मेल में उसके स्क्रीनशॉट जरूर दीजिएगा, क्योंकि बिकॉज स्क्रीनशॉट के अकॉर्डिंग वो काम कर रहे हैं। तो स्क्रीनशॉट बहुत मोस्टली है, तो आप जल्दी से जाइए मेल कीजिए। कोई भी दिक्कत आती है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। आई होप मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूँगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू।